दोस्तों, ब्लू ड्रेस पहनकर और हरी झंडी दिखाकर रेलवे के सारे नियमों का पालन करते हुए जो इंसान आपको ट्रेन से एक जगह से दूसरी जगह सुरक्षित पहुंचाता है, लोको पायलट कहलाता है। ये नौकरी सिर्फ नौकरी नहीं बल्कि बहुत लोगों का सपना है। एलपी टेक्नीशियन के नाम से निकलने वाले इस फॉर्म को 18 से 30 वर्ष के पुरुष और महिला दोनों भर सकते हैं। इसका मिनिमम क्वालिफिकेशन 10th प्लस ITI है। डिप्लोमा या बीटेक वाले भी भर सकते हैं। इसके सारे एग्जामों को पास करने के बाद आप बन जाएंगे असिस्टेंट लोको पायलट, जिसकी शुरुआती सैलरी लगभग 50,000 होती है। एलपी बनने के बाद आपको ड्यूटी के दौरान बहुत सारे सिचुएशन फेस करने होंगे, जिस आग में तपकर आप बनेंगे सोना यानी लोको पायलट। और फिर लोको पायलट बनने के बाद आपकी सैलरी हो जाएगी 1 लाख रुपए। दोस्तों, लोको पायलट की ड्यूटी रोमांच और एडवेंचर से भरी होती है।